जय जगन्नाथ स्वागत करुच्ची ओडिया न्यूज गैलरी चैनल को आवेकार गोटे गुरुत्वपूर्ण लेटेस्ट अपडेट जहाँ कि आम आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ आसूची कि 11 जिला को प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी। आसंता 24 घंटा मध्य छड़ा पाखापाखि 15 ରୁ 17 जिला मानू प्रबल वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी वज्रपात और प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी। सेथिपाई कि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ सर्वसाधारण मानू सतर्क रही परामर्श दि तो कौ कौ जिला मानक केते प्रबल वर्षा हेब आउ कौ कौ जिला मानक वर्षा बिजुली घड़घड़ी वज्रपात कड़ा सतर्क सूचना जारी करा एसबू को जानापी निश्चित भिडियो शेष पर्यंत देखूँ। जो मैंने भी चैनल टी नुआ कर आसी आज नुआ कर भिडियो देखुए चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखे आसुवा घंटीर आइकन को दबाई दिंतु। वर्षा बन्या बात्यार लेटेस्ट अपडेट आपण पाखे पहुंची एमती भल पाइबा आपण जारी रखिए भिडियो टी समस्ते मन कर निश्चित गोटे गोटे लाइक देवे। तो डेरी नक आरंभ करवा कौन पूर्व बिहार और तत्संलग्न अंचल उपर सृष्टि होता लघुचाप क्षेत्र संप्रति सक्रिय रहिबा सह समुद्र पतन ठारू 3 किलोमीटर उच्चतार विस्तार हो रही। तेबे आसंता काली सुधा यह दुर्बल हो संभावना अच्छी। तेबे यार प्रभाव में आसंता 24 घंटा मध्य दक्षिण ओडिशा और अभ्यंतरीण दक्षिण ओडिशा और उपकूल ओडिशा झड़ वर्षा सह वज्रपात होबार संभावना रही बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुई। आज अपराह्न आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर जारी एक सतर्क सूचना कहुई आसंता 24 घंटा मध्य अर्थात रविवार मध्याह्न सुधा राज्यर मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा और गजपति जिलार गोटे किंबा 2टी स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी। सेहीपरि यही समय मध्य रायगड़ा मालकानगिरी कोरापुट गजपति कलाहांडी कंधमाल बौद्ध नयागढ़ खोर्धा गंजाम केन्दुझर और मयूरभंज जिलार गोटे किंबा 2टी स्थान में वज्रपात होबार संभावना अच्छी। यह दृष्टि रखी यही समस्त जिला आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर येलो वार्निंग जारी कर घूर्णिझड़ और वज्रपात समय घर भर पदा को न बाहर लोक परामर्श दि जाए। छड़ा आग को कौ कौ जिला मानक केते प्रबल वर्षा हो जहाँ भी किसी अपडेट आसो मुझे सांगे सांगे अपलोड करदेवी आपण पाखे पहुंची जो मैंने भी चैनल टी सब्सक्राइब करेंगे से पाखे पहुंची पारना से चैनल टी सब्सक्राइब कर दिंतु। आपण एरिया पाणीपाग सूचना कौन अच्छी निहाती गोटे कमेंट रे लिखंतु। वीडियो टी भल लगी समस्त पाखक शेयर करने सहित वीडियो टी गोटे लाइक देवाई भूलेनि। शेष पर्यंत वीडियो टी देखा आपण पुणी थे हृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय जगन्नाथ वंदे मातरम।